वाह ये देखो गाइस, ये क्या है? तो डॉल है, कितना अच्छा डॉल है। यहाँ देखो गाइस, डोरेमोन, वाह वेरी नाइस। ये क्या है? पुलिस कार। ये देखो टैक्सी, वाह हेलीकॉप्टर, ये रहा ट्रैक्टर। चलो हम ट्रैक्टर को बैक करते हैं। चलो वीडियो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। वाह कितना प्यारा ट्रैक्टर है। देखो यहाँ पे ओ नो, ये तो टक्कर मार दिया ट्रैक्टर। ये रेसिंग कार में टक्कर मार दिए। चलो हम इसको निकाल दिए हैं यहाँ पे। हम साइड में रख देंगे इसको। वाह वेरी नाइस जीप। देखो यहाँ पे जीप मिल गया। वाह ओ नो, देखो कितना प्यारा डॉल है। चलो हम जीप पे रखते हैं डॉल को। वाह देखो कितना अच्छा लग रही है। चलो हम इसको जीप को आगे बढ़ाते हैं। देखो ये चल रही है, डॉल भी जा रही है साथ में। चलो वीडियो लाइक करो। वाह वेरी नाइस। ये तो गिर गया। देखो हम इसको उठाते हैं। इसको फिर से हम उठा कर यहाँ पे रख देते हैं। ओ नो, ये तो नहीं हो रहा है। चलो हम इसको यहाँ पे लेकर चलते हैं। वाह ये क्या है? ओ नो, ये क्या है? तो डंपर ट्रक है गाइस। यहाँ पे देखो ट्रक चल रही है। चलो हम ट्रक पे उठाकर हाउस को रखेंगे, अभी नहीं रखेंगे। चलो अब फिर से रख देंगे। चलो चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो। वाह वेरी नाइस गाइस। ओ नो, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। चलो हम डॉल को पास रख देते हैं। डॉल यहीं पे है, यहाँ पर घर भी है। और देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या मिलता है। वाह ये क्या है? तो डोरेमोन है। देखो ये कार पे बैठ रहा है डोरेमोन। ये देखो कार नहीं, ओ नो फिर से गिर गया। चलो वाह कितना प्यारा लग रहा है। देखो डोरेमोन है। और देखते हैं आगे क्या मिलता है। वाह ये क्या है? तो जेसीबी। चलो हम जेसीबी को ले चलते हैं टैक्सी कार के पास। देखो ये जेसीबी चला है कार के पास। अब देखो हम कार पे, यहाँ पे देखो जेसीबी पे कार रखते हैं। वाह कितना प्यारा लग रहा है। देखो मैंने रख दिया। चलो यहाँ पे भी मैं रख देता हूँ। चलो ताली मारो। और देखते हैं यहाँ पे क्या मिलता है। चलो जेसीबी का बॉकेट में भी एक कार मैं रख दूंगा। अब देखो कितना अच्छा लग रहा है। वाह ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। चलो हम इसको फिर से बढ़ाते हैं। वो नो, ये तो फिर से गिर गया है। चलो गाइस